एक कमेंट आया, दीदी मेरे चेस्ट में कफ जमा रहता है, मैं उसके लिए क्या करूँ? तो उसके लिए आपको बहुत आसान तरीका है। आपको क्या करना है, गुड़ और अदरक लेना है, उसके साथ आप काली मिरी भी ले सकते हो। इसका कितना क्वांटिटी लेना है, तो आपको क्या करना है, जैसे कि आप 10 ग्राम अदरक लेते हो तो 5 ग्राम काली मिरी लेना है। इनको कूट लेना है। अगर सूंठ मिलता है तो पाउडर बना के रख सकते हो, नहीं तो कूट के इसका रस जो निकलता है वो रस को काली मिरी के साथ मिक्स करके गुड़ के साथ इसको रेगुलरली खाओगे। खाना खाने के आधा घंटे के बाद रेगुलरली खाते हो तो आपका कफ निकलना शुरू हो जाएगा। कफ खांसी भी सी होती है, गले में रैशेज, खराश हो रही है, ये भी ईजिली चला जाएगा और आपको दोबारा होगा भी नहीं। अब जब भी ये होता है, मतलब मेरा कफ निकल गया बल्कि ऐसा लगता है, फिर भी आप 3-4 दिन एक्स्ट्रा कर सकते हो ये बात। ओके, थैंक यू।